नमस्कार, मैं डॉक्टर संदीप सिंधु हूँ और आज हम बात करेंगे ओएसए की, जो आजकल काफ़ी चर्चा में है, स्पेशली जब बपी लहरी जी का निधन हो गया और जिसमें डॉक्टरों ने बोला कि उनको ओएसए से उनका देहांत हुआ है। अब ये ओएसए क्या होता है? ऑब्स्ट्रक्टेड स्लीप एपनिया। स्लीप एपनिया होता है जब हम सो रहे होते हैं तो सोते हुए हमारा सांस रुक जाता है। और ये लोग कैसे प्रेजेंट करते हैं, जरूर आपने देखा होगा, वो ऐसे मारते हैं खराटे, ऐसे करते हैं। ये जो करते हैं ये होता है जब उनका सांस रुक रहा होता है। ये जब सांस रुकता है तो क्या होता है, इससे ये होता है कि जो हमारी ब्रेन है उसमें ऑक्सीजन लेवल कम जा रहा है और इसकी वजह से उठ जाती है और इसलिए ये जो एकदम से बंदा चौंक के उठता है। अब इसके क्या नतीजे हैं? इनके नतीजे हैं कि एक तो ये है कि आप बार बार उठते हैं तो आप थके रहेंगे, आपकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी। और ये जैसे लहरी साहब के, बपी लहरी जी के ऊपर हुआ था कि इनके हार्ट पे असर हो रहा था। और हमने इस बार देखा है कोविड में जो लोग जिन्हों के ओएसए था, जो स्लीप एपनिया था, उनको कोविड की बीमारी ज्यादा भयानक हो रही थी और काफी लोगों को, बपी लहरी साहब को भी कोविड-19 हो गया था और इसकी वजह से उनकी ये अनफॉर्चुनेट देहांत उनका हो गया था। तो इसका हम नजरअंदाज नहीं कर सकते। अब इसमें क्या होता है, जैसे मैंने बोला कि सांस रुक जाती है रात को, और तो ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया होता है। और एक और किस्म का होता है जो हम सेंट्रल एपनिया कहते हैं, जो क्या होता है जिसमें रुकावट नहीं होती बट सांस फिर भी रुकता है, बट कोई एयरवेज में या गले में या मोटापापन की वजह से ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होता, इसलिए, मगर उनमें भी सांस रुक जाता है। और इनमें तो खाली सीपैप का ही यूज होता है, उसमें कोई ऑपरेशन नहीं हो सकता। ऑपरेशन उनमें होता है जिनमें कहीं ऑब्स्ट्रक्शन होता है, तो उनमें हम वेरियस किस्म के भिन्न भिन्न ऑपरेशन करते हैं। हर एक मरीज एक जैसा नहीं होता, हर एक का अलग अलग होता है। अब क्या करना है उसके लिए हमें उसकी जांच करनी पड़ती है, जैसे कि स्लीप एंडोस्कोपी और स्लीप स्टडी और हो सके सीटी स्कैन भी। तो ये सब करने के बाद ही पता चलता है कि ये मरीज का क्या इलाज होगा। अब इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि जो ये खराटे मार रहे हैं, सांस रुक रहा है सोते हुए, इसका नजरअंदाज नहीं करना है। और ये नहीं है कि ये बहुत अच्छे, जो हम कहते हैं कि खराटे मार रहे हैं तो बहुत अच्छी सो रहे हैं, ऐसा नहीं होता है। ये ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से हो रहा होता है। और हमने देखा है कि काफी सारी मौतें जो होती हैं वो स्लीप के दौरान हो जाती हैं, और ये एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि वहां पे ऑक्सीजन इतनी कम हो जाती है ब्रेन की तरफ कि हमें उनको ब्रेन उठती नहीं है और फिर अनफॉर्चुनेटली पेशेंट का देहांत होता है। तो आप जरूर इसका नजरअंदाज नहीं करिए, इसका इलाज करिए और अपने डॉक्टर जो आपके आसपास है उससे आप मशवरा करें, और फिर अगर जरूरत हो तो आप आ सकते हैं और हम आपका इसका पूरा इलाज करवा सकते हैं। धन्यवाद।